ये आया ये न्यूट्रल हुई आपको बिच आईया फिर ये सीधा कितना तीजा चौथा ये स्टे पंजवा सीख गए भैया जी सीख गए दोबारा से देखिए ये न्यूट्रल न्यूट्रल हो सारे ये पहला और ये दूसरा न्यूट्रल है ये गुज्जा ये दूसरा ऊपर ऊपर किस डाल लेते हैं नीचे नीचे का पता नहीं सही यहाँ पे ये न्यूट्रल हो जा रही है तो हम ऊपर ऊपर के तीसरा डालेंगे उसके बाद 5 बार थोड़ी स्पीड बढ़ा के फिर सीधा तीजा फिर पहला इससे गाड़ी बढ़िया चलती है। चलते हैं अभी आगे वाली साइड।